हेलो स्टूडेंट्स, तो आज इस वीडियो में हम लोग कंटिन्यू करेंगे अपना चैप्टर स्पेक्ट्रम, जिसमें आज हम लोग डिस्कस करेंगे इंफ्रारेड रेडिएशन और उसके बाद माइक्रोवेव्स और रेडियो वेव। तो उस तरह से हमारा पूरा ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम का डिस्कशन कंप्लीट हो जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं इंफ्रारेड रेडिएशन। तो देखिए, इसको डिस्कवर किया था हर्शल ने, हर्शल नाम के साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया था। और इसकी वेवलेंथ की रेंज जैसा पहले हम लोग डिस्कस कर चुके हैं और फ्रीक्वेंसी आपके सामने है। वेवलेंथ होती है 800 नैनोमीटर से 10⁻6 नैनोमीटर और फ्रीक्वेंसी होती है 3.75 × 10⁻14 टू 3 × 10⁻11 हर्ट्ज। अब बात करें सोर्स की, तो देखिए, जब हम इंफ्रारेड रेडिएशन की बात करते हैं तो हीटिंग इफेक्ट आ जाता है, स्ट्रॉन्ग हीटिंग इफेक्ट। सारी वो बॉडीज़ जिसमें स्ट्रॉन्ग हीटिंग इफेक्ट है, आप देखते हैं फ्लेम निकलती है तो उसमें डिफरेंट कलर की फ्लेम्स निकलती हैं। बियॉन्ड द रेड जो फ्लेम निकलती है ना, गर्मी निकलती है, वहाँ पे इंफ्रारेड रेडिएशन होता है। सोलर रेडिएशन में तो होगा ही होगा, साथ में ऑल द रेड हॉट बॉडीज, देखिए कंडीशन लिखी हुई है, रेड हॉट बॉडीज, गर्म सुर्ख लाल। जैसे कि लोहे को जलाएं, आप देखें लोहे को गर्म करें तो जब बहुत हाई टेम्परेचर पे आ जाता है तो सुर्ख लाल हो जाता है, वहाँ इंफ्रारेड रेडिएशन निकलने लगता है। तो हीटेड आयरन बॉल, फ्लेम, फायर, इन सब में इंफ्रारेड रेडिएशन हो सकता है। सोलर रेडिएशन में तो है ही, सिलिकॉन कार्बाइड की रॉड, इसमें हो सकता है। लैम्प विद थोरिएटेड फिलामेंट, जो फिलामेंट होता है उस पर थोरियम और स्ट्रोंशियम ऑक्साइड की कोटिंग होती है, ऐसे लैम्प से निकल सकता है। तो ये सारे सोर्सेज हो गए। सोर्सेज का कॉमन फीचर है स्ट्रॉन्ग हीटिंग इफेक्ट, गर्मी से प्रोड्यूस होती हैं इंफ्रारेड रेडिएशन। तो अगर अब हम इसके डिटेक्शन की बात करें तो बड़ा सिंपल सी बात है, जहाँ गर्मी होगी वहाँ डिटेक्शन होगा, जहाँ गर्मी होगी वहाँ पर डिटेक्शन हो जाएगा इसका। तो मीन्स एक हमने थर्मोमीटर ले लिया जिसके बल्ब को ब्लैक कर दिया, जिसे कहते हैं ब्लैक एंड बल्ब थर्मोमीटर। अब इसको अगर इंफ्रारेड रेडिएशन के ऊपर से ले जाएंगे तो एकदम सडन राइज इन टेम्परेचर देखने को मिलता है। और यही ब्लैक एंड बल्ब थर्मोमीटर अगर हम विबग्योर के ऊपर से ले जाएं तो टेम्परेचर राइज बहुत माइनर होता है। लेकिन जैसे ही वो इंफ्रारेड रेडिएशन में आता है, ब्लैक एंड बल्ब थर्मोमीटर में सडन राइज इन टेम्परेचर क्यों है? क्योंकि स्ट्रॉन्ग हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस हो गया था वहाँ पे। तो इस तरह से डिटेक्शन हो जाता है। ऐसे ही एक डिवाइस होती है थर्मोपाइल, थर्मोकपल जिसे कहते हैं, जिसमें दो मेटल्स के अलग अलग हीटिंग इफेक्ट के बिहेवियर वाले एलिमेंट्स को जोड़ के थर्मोकपल बनाया जाता है या थर्मोपाइल, जिससे हम हीटिंग इफेक्ट को डिटेक्ट कर लेते हैं इंफ्रारेड रेडिएशन में। तो ये तो डिटेक्शन हो गया। एक अब बात आती है प्रिज्म की। जैसा कि हम लोगों ने प्रिज्म के बारे में यूवी रेज में देखा था, यहाँ पर भी प्रिज्म के थ्रू हम प्रेजेंस ऑफ इंफ्रारेड रे पता लगाते हैं। वो किस तरह से, आइए उसको देख लें। तो बच्चों, अगर हम ग्लास प्रिज्म को ले लें और उसके ऊपर इंफ्रारेड रेडिएशन को गिराएंगे तो इंफ्रारेड रेडिएशन उसमें एब्जॉर्ब हो जाएगा। देखिए, यूवी रेज में भी ऐसा ही हो रहा था। लेकिन अगर हम चाहते हैं इंफ्रारेड की प्रेजेंस हम पता लगा लें, उसकी प्रेजेंस हमें डिटेक्ट हो जाए, तो उसके लिए हमें लेना पड़ता है रॉक सॉल्ट, यानी कि सोडियम क्लोराइड का बना हुआ प्रिज्म। तो हम रॉक सॉल्ट प्रिज्म की हेल्प से शो कर सकते हैं प्रेजेंस ऑफ इंफ्रारेड रेडिएशन। देखिए, इंफ्रारेड रेडिएशन प्रिज्म में दिखाई पड़ जाएगा, लेकिन यहाँ पर ये ग्लास प्रिज्म में एब्जॉर्ब हो जाता है। तो बच्चों, अब हम लोग पढ़ेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ इंफ्रारेड रेडिएशन। तो देखिए, पहली दो प्रॉपर्टीज बड़ी सिंपल हैं, ये स्ट्रेट लाइन में चलती हैं विद द स्पीड ऑफ 3 × 10⁸ मीटर पर सेकंड इन एयर और वैक्यूम, नो प्रॉब्लम। दूसरा, दे फॉलो द लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन और रिफ्लेक्शन के लॉ फॉलो करती हैं। नाउ वी कम टू 2 वेरी इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टीज। देखिए, ये सोर्स है, एक हीट सोर्स है, यानी कि एक हीटिंग बॉडी है, और ये एक पैराबोलिक मिरर है। पैराबोलिक मिरर के फोकस पे हमने इस हीट सोर्स को रख दिया। हीट सोर्स से निकलती हैं इंफ्रारेड रेडिएशन, या गर्मी निकल रही है, रेडिएशन है, तो हीट सोर्स में इंफ्रारेड रेडिएशन ज़रूर होगा। और अगर हम पैराबोलिक मिरर के सामने उस हीट सोर्स को रख दें तो ये देखिए लाइट रेज आएंगी, और आफ्टर रिफ्लेक्शन क्या होगा, जो ये बीम निकल के आएगी पैरेलल बीम, ये इंफ्रारेड रेडिएशन की बीम होगी। यानी हम पैराबोलिक मिरर की हेल्प से एक हीटिंग सोर्स को उस पैराबोलिक मिरर के फोकस पे रख के पैरेलल बीम ऑफ इंफ्रारेड रेडिएशन ऑब्टेन कर सकते हैं। ये इनकी प्रॉपर्टी है, ये इसमें रिफ्लेक्शन शो करती हैं। इसी तरह से अगर हम बर्निंग ग्लास, यानी कि जिसे हम कॉन्वेक्स लेंस कहते हैं,
उस पे पैरेलल बीम ऑफ इंफ्रारेड रे गिराएं तो वो फोकस हो जाती हैं, एक पॉइंट पे फोकस पे आ जाती हैं। और ये जो रेज हमें ऑब्टेन होता है, जो रेडिएशन हमें ऑब्टेन होता है इंफ्रारेड का, इसकी एक कैरेक्टरिस्टिक होती है, ये हाईली एनर्जेटिक होती हैं, बहुत ज़्यादा एनर्जी वाली इंफ्रारेड रेज आती हैं। जो ज़्यादा एनर्जी वाली रेडिएशन वाली इंफ्रारेड रे होंगी उनकी रेंज ऑफ द वेवलेंथ थोड़ी शॉर्टर होगी। देखिए, शॉर्टर वेवलेंथ से कंफ्यूज मत होइएगा। इंफ्रारेड रे में हम लोगों ने वेवलेंथ की एक रेंज पढ़ी थी, तो जो लोअर रेंज है वेवलेंथ की वो शॉर्टर वेवलेंथ की इंफ्रारेड रे हैं, और जो अपर रेंज है वो लॉन्गर वेवलेंथ की इंफ्रारेड रे हैं। तो हमको शॉर्टर वेवलेंथ वाली इंफ्रारेड रेडिएशन कॉन्वेक्स लेंस की हेल्प से उसके फोकस पे ऑब्टेन हो जाती हैं। जितनी शॉर्टर वेवलेंथ की इंफ्रारेड रे होगी उतनी ही एनर्जेटिक ज़्यादा होगी वो। तो देखिए, हाईली एनर्जेटिक इंफ्रारेड हम बर्निंग ग्लास या कॉन्वेक्स लेंस की हेल्प से ऑब्टेन कर सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी देखें इंफ्रारेड की, तो इंफ्रारेड रेडिएशन ऑर्डिनरी फोटोग्राफिक फिल्म को बिल्कुल भी अफेक्ट नहीं करते हैं, मतलब वो फोटोग्राफिक फिल्म खराब नहीं होती है। इसलिए अब तो ऐसा नहीं होता है, अब तो हमारी जो टेक्नोलॉजी है बहुत एडवांस है। पहले के टाइम पे जब फोटोग्राफ बनाए जाते थे तो जो फोटोग्राफ क्लिक किया जाता था फोटोग्राफिक फिल्म पे, उसका नेगेटिव से पॉजिटिव डेवलप किया जाता था, उसको इंफ्रारेड चैम्बर्स में, रूम्स में डेवलप किया जाता था, क्योंकि इंफ्रारेड रेडिएशन फोटोग्राफिक फिल्म को अफेक्ट नहीं करेगा। लेकिन अगर ऑर्डिनरी रोशनी में हम करते हैं ये सारे काम फोटोग्राफिक फिल्म को डेवलप करने का, तो उस पर वाइट स्पॉट आ जाते थे। तो इंफ्रारेड रेडिएशन कभी भी फोटोग्राफिक फिल्म को अफेक्ट नहीं करते हैं। दूसरा पॉइंट आता है, ये जो इंफ्रारेड रेडिएशन है, जैसा कि हम जानते हैं इनकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, रेड से भी ज़्यादा स्पीड है, क्योंकि उसके बाद है ये, तो वेवलेंथ भी बहुत ज़्यादा होगी। ऐसा होने के कारण इनकी एटमॉस्फेयर में स्कैटरिंग लीस्ट होती है, बहुत कम स्कैटरिंग होती है, और ये सीधे हाई स्पीड में चलती हैं, क्योंकि इंटेंसिटी ऑफ स्कैटरिंग वेवलेंथ की 4 पावर के इन्वर्सली रिलेटेड होती है। याद रखिएगा ये चीज़, अभी स्कैटरिंग में भी हम लोग पढ़ेंगे। इंटेंसिटी ऑफ स्कैटरिंग इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू द 4th पावर ऑफ वेवलेंथ होती है। तो क्या होगा, जितनी ज़्यादा वेवलेंथ होगी उतनी स्कैटरिंग कम होगी। तो इंफ्रारेड रेडिएशन में स्कैटरिंग बहुत कम होती है। जब आप जानते हैं ना, देखिए वेबग्योर में वॉलेट, इंडिगो, ब्लू, ग्रीन, येलो, ऑरेंज, रेड, अब वॉलेट में स्कैटरिंग सबसे ज़्यादा होती है। क्यों होती है? क्योंकि उनकी वेवलेंथ बहुत कम होती है, और इंफ्रारेड रेडिएशन में रेड के भी बियॉन्ड है, तो वेवलेंथ ज़्यादा होने से स्कैटरिंग कम हो जाती है, तो ये सीधे चलती हैं। इसीलिए हाई स्पीड में ये फॉग से, मिस्ट से, एटमॉस्फेयर से पेनिट्रेट करके निकल जाती हैं, सीधे निकल जाती हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। इसकी बेसिस पे इंफ्रा रेज डिवाइसेस बनाई गई हैं, कैमरा बनाए गए हैं फोटोग्राफ के लिए, और गन्स बनाई गई हैं आर्मी के लिए। वो सब इसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड हैं कि ये सीधे चलती हैं विदाउट स्कैटरिंग। अगला देखें, बड़ा इंपॉर्टेंट यूज़ है इनका। हमारे अर्थ की गर्मी को मेंटेन रखने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड जो ग्रीन हाउस गैस है, वो इन इंफ्रारेड रेडिएशन को, खासतौर से वो इंफ्रारेड रेडिएशन जो कि लो एनर्जी लेवल वाले रेडिएशन है, उनको एब्जॉर्ब कर लेती है। कौन? कार्बन डाइऑक्साइड। ये एक ग्रीन हाउस गैस है, ये लो एनर्जी वाले इंफ्रारेड रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लेती है। उससे क्या होता है, हमारे एटमॉस्फेयर में CO2 के साथ में लो एनर्जी इंफ्रारेड रेडिएशन भी होता है, जिससे गर्मी बनी रहती है अर्थ के एटमॉस्फेयर के चारों ओर, और अर्थ थोड़ा गर्म रहती है। ये सारी बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज हो गई। अब हम लोग पढ़ लेते हैं एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस, यानी कि यूजेस ऑफ इंफ्रारेड रेडिएशन। बच्चों, अब हम लोग देखेंगे यूजेस ऑफ इंफ्रारेड रेडिएशन। तो देखिए, सबसे पहला बड़ा इंपॉर्टेंट यूज है थेराप्यूटिक यूजेस बाय द डॉक्टर, यानी फॉर द थेराप्यूटिक पर्पज। इसका क्या मतलब है? देखिए, जब हड्डियों में दर्द होने लगता है, ओल्ड स्टेट पे आर्थराइटिस हो जाती है, तो डॉक्टर एक स्पेशल तरह का लैंप प्रिस्क्राइब करते हैं, वो इंफ्रारेड लैंप कहलाता है। उससे इंफ्रारेड रेडिएशन निकलता है, और आप जानते हैं इंफ्रारेड में हीटिंग अफेक्ट होता है, तो उससे हड्डियों की सिकाई हो जाती है, तो इससे पेशेंट को आराम मिलता है हड्डियों के जकड़न में। इसे कहते हैं थेराप्यूटिक पर्पस के लिए यूज़ करना इंफ्रारेड को। दूसरी प्रॉपर्टी देखें, फोटोग्राफी इन नाइट, मिस्ट, फॉग, एटमॉस्फेयर ऐसा है जहाँ पे कुछ दिखाई नहीं पड़ रहा है, धुंध है, वहाँ पे अगर आपको फोटोग्राफी करनी है तो इसके लिए हम एक स्पेशल तरह के कैमरा, जिसे नाइट विजन कैमरा कहते हैं, वहाँ इसका यूज़ करके उसमें यूज़ करते हैं। इसको कैसे? क्योंकि कैमरे पे इंफ्रारेड डिवाइस लगी है, सामने कुछ भी नहीं दिख रहा है, लेकिन इंफ्रारेड रेडिएशन सीधे चलेगा विदाउट स्कैटरिंग। क्यों? क्योंकि स्कैटरिंग इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू 4th पावर ऑफ द वेवलेंथ होती है, और इन रेज की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है, तो ये सीधे चलती हैं, सामने ऑब्जेक्ट से टकराती हैं और रिफ्लेक्ट होकर वापस आ जाती हैं, तो उसकी इमेज फॉर्मेशन हो जाती है।
तो हम इसलिए अंधेरे में, मॉइस्ट में, फॉग में अगर फोटोग्राफी करना चाहते हैं तो स्पेशल तरह के कैमरा होते हैं जिसे हम कहते हैं नाइट विजन कैमरा, उसका यूज़ करके हम फोटोग्राफी कर लेते हैं। रीज़न आपको क्लियर हो गया। वेवलेंथ का स्कैटरिंग से इनवर्स रिलेशन है फोर्थ पावर के रिस्पेक्ट में। नेक्स्ट देखें, फोटोग्राफिक फिल्म को डेवलप करने के लिए, जैसा मैंने अभी आपसे डिस्कस किया था कि फोटोग्राफ अब तो इस तरह से नहीं, इलेक्ट्रॉनिक मीडियम में पहले डेवलप किए जाते थे। तो डार्क रूम बनाया जाता था जिसमें इंफ्रारेड लैंप लगा के हम फोटोग्राफ को डेवलप करते थे। वहाँ इसका यूज़ करते हैं क्योंकि ये अफेक्ट नहीं करती हैं फोटोग्राफ को। गन्स में, नाइट विजन गन्स में जो लड़ाई होती है, रात को जब हमें बंदूक चलानी है और देखना है सामने वाले एनिमी को, तो हम उस पर स्पेशल तरह का कैमरा लगाते हैं जिससे हमें इंफ्रारेड कैमरा है और सामने का विज़न क्लियर हो जाता है क्योंकि ये इनविजिबल टू पर्सन्स हैं। इसीलिए नाइट के टाइम पे जब वॉर्स होती हैं तो वहाँ पर ड्यूरिंग द वॉर एज ए सिग्नल इनको यूज़ किया जाता है क्योंकि ये सीधे चलती हैं अनस्कैटर्ड। रिमोट कंट्रोल ऑफ द टेलीविज़न में इनको यूज़ किया जाता है। आप देखते हैं ना, रिमोट के आगे छोटा सा एक लाल बल्ब जलता है, वहाँ से इंफ्रारेड रेडिएशन निकलता है। तो ये सारे बड़े इंपॉर्टेंट यूजेस हैं, लेकिन एक हार्मफुल इफेक्ट भी हो सकता है इससे। अगर इनका एक्सपोजर ज़्यादा देर के लिए बॉडी पे हो जाएगा तो स्किन बर्न हो जाएंगे। तो स्टूडेंट्स, इन दिस वे आपने ये पूरा इंफ्रारेड रेडिएशन को पढ़ लिया। आइए फटाफट माइक्रोवेव और रेडियोवेव्स के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। तो बच्चों, अब हम लोग शुरू करते हैं डिस्कशन अबाउट द माइक्रोवेव। देखिए, माइक्रोवेव बहुत छोटा सा पार्ट है। माइक्रोवेव को डिस्कवर किया था हर्ट्ज ने। इसका सोर्स होता है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस क्रिस्टल ऑसिलेटर। एक स्पेशल तरह के क्लिस्ट्रॉन ट्यूब होती है, क्रिस्टल ऑसिलेशन होते हैं, उससे हम इसको डिवाइस को से डेवलप कर लेते हैं माइक्रोवेव को आर्टिफिशियली अर्थ पे। नेचुरली तो ये सोलर रेडिएशन में आती ही हैं जो कि ओजोन से रोक दी जाती हैं। तीसरी चीज़, वेवलेंथ 1 नैनोमीटर से 10 मीटर तक की है। देखिए वेवलेंथ बस कितनी ज़्यादा हो गई है। फ्रीक्वेंसी देखें तो कम हो रही है, 3 × 10⁻11 हर्ट्ज टू 3 × 10⁻7 हर्ट्ज की रेंज में होती है। अब यूजेस की बात करें, क्योंकि इनकी वेवलेंथ ज़्यादा है तो इसके बड़े इंपॉर्टेंट यूज हो गए सैटेलाइट कम्युनिकेशन में। सैटेलाइट में जब कम्युनिकेशन होना है, मैसेज ट्रांसफ़र होना है, तो यहाँ माइक्रोवेव्स का यूज़ होता है स्पेस में। एटॉमिक स्ट्रक्चर और मॉलिकुलर स्ट्रक्चर को एनालाइज करने के लिए, उसके स्ट्रक्चर को पता लगाने के लिए माइक्रोवेव्स का यूज़ करते हैं। हमारे घर में माइक्रोवेव ओवन्स होते हैं जिसमें हीटिंग इफेक्ट से हम खाना पका लेते हैं। वहाँ पर कुकिंग के पर्पस के लिए भी माइक्रोवेव यूज़ करते हैं। तो उसमें भी देखिए यही डिवाइस लगी होती है, क्रिस्टल ऑसिलेटर, जिससे माइक्रोवेव बनती हैं और फूड की कुकिंग में हेल्प होती है। रडार कम्युनिकेशन में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है माइक्रोवेव्स का। तो आपको ये 4 यूजेज याद रखने हैं, बस इतना सा पार्ट ये पढ़ना है। और फाइनली अब पढ़ लेते हैं रेडियो वेव्स। तो बच्चों, अब लास्ट में देख लेते हैं रेडियो वेव्स के बारे में। रेडियो वेव को डिस्कवर किया था मार्कोनी ने, और ये लॉन्गेस्ट वेवलेंथ एंड लोएस्ट फ्रीक्वेंसी की वेव्स होती हैं। तो इनकी जो वेवलेंथ है वो लॉन्गेस्ट है, ग्रेटर देन 10 मीटर, और फ्रीक्वेंसी शॉर्टेस्ट है, बिलो 3 × 10⁻7 हर्ट्ज। इनका सोर्स है टीवीएन रेडियो ट्रांसमीटर। स्पेशल तरह के ट्रांसमीटर से ये वेव्स निकलती हैं। नेचुरली तो हैं सोलर रेडिएशन में, पूरे स्काई में हर जगह फैली हुई हैं रेडियो वेव्स। और इसी कारण से देखिए इनका यूज़ कहाँ है, रडार कम्युनिकेशन में। एयरप्लेन उड़ रहा है तो उस पर रडार से कम्युनिकेशन बनाया जा रहा है, वो इनकी वेव्स रेडियो वेव्स की हेल्प से होता है। रेडियो वेव्स की हेल्प से ही हम ट्रांसमिशन करते हैं रेडियो एंड टेलीविज़न प्रोग्राम्स का, जिसे हम कहते हैं टेली कम्युनिकेशन, या फ़ोन लाइन्स चलती हैं। जो भी एयर में वेव्स चल रही हैं वो सब रेडियो वेव्स होती हैं। रेडियो वेव्स क्या हैं, यानी कि ये रेडियो वेव्स टेली कम्युनिकेशन के लिए यूज़ होने वाली वेव्स हैं जो रेडियो और टेलीविज़न ट्रांसमिशन में बड़ी हेल्पफुल हैं। उसी से सारे प्रोग्राम्स आप देखते हैं। अल्टीमेटली हम कह सकते हैं कम्युनिकेशन के लिए। तो स्टूडेंट्स, आपने इस तरह से रेडियो वेव्स को भी पढ़ लिया। और बच्चों, यहाँ पर अब ये वीडियो एंड करते हैं क्योंकि आपने सारे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में प्रेजेंट वेव्स को देख लिया। नेक्स्ट वीडियो हम लोगों का होगा, वो होगा अबाउट द स्कैटरिंग ऑफ लाइट। थैंक यू।